हेलो व्यूअर्स, दिस इज शांत एंड यू आर वाचिंग लाइफ इज़ ऑसम। तो आज आपको बताने जा रहा हूँ किचन प्लेटफॉर्म उसके वॉल टाइल्स किस तरह से आप लगा सकते हैं। इसमें बहुत सारे वेरिएंट्स आते हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे सामने, और यहाँ पे कबर्ड रहेगा, स्टोरेज के लिए जगह। यहाँ पे स्टोरेज इसका कितना डिस्टेंस देखना चाहिए, उसके लिए मैं सेपरेट अलग एक वीडियो बनाऊँगा। फ़िलहाल आज आपको दिखाने जा रहा हूँ कुछ टाइल्स का डिज़ाइन, किचन के अंदर टाइल्स का डिज़ाइन और ग्रेनाइट। तो बने रहिए वीडियो में पूरा अंत तक। ऑल द क्रेडिट्स एंड द नेम गो टू द इंजीनियर एंड नो रोल इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस हाउस एट द फ्लैट। यहाँ पे सिंक के लिए जगह है कोने पे, और ऐसा महसूस होना चाहिए कि किचन के अंदर आने के बाद उसके जैसा कुछ मटेरियल रहना चाहिए। तो उस टाइप का टाइल्स अप्लाई करना चाहिए किचन में। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे जब कुछ फ्रूट्स है, फ्लावर्स है, प्लस चाय विद दैट वो है, तो इसका रहता है किचन प्लेटफॉर्म टाइल्स। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल ऑल्सो। और इसका साइज़ आपको मार्केट में मिल जाएगा 9.5 बाई 1.5 फीट में मिल जाते हैं साइज़स। एंड ये देख लीजिए, ये पूरा फ्लैट है, पूरा 24 इंच का है इसका डेप्थ। तो फ्लैट है, डेप्थ नहीं, लेंथ तो ब्रेड्थ है। और ये क्या है, थोड़ा सा ऊपर लिया गया है और मोल्डिंग किया जाता है ताकि यहाँ का पानी जो है फर्श पे ना पड़ सके। आप ऐसे ही क्लीन करके जो है सीधा डायरेक्ट सिंक के ऊपर लगा सकते हैं, जैसा आप देख सकते हैं पूरा ये पानी जो है इसका। बट एक ध्यान रख लीजिए दोस्तों, जैसा यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी जो है यहाँ पे ज़्यादा नहीं ठहर रहा है, यहाँ पे ठहर रहा है तो कोई बात नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है। काफ़ी ध्यान रखा जाए, इसका भी स्लोप थोड़ा सा इस तरह से लेना चाहिए। जैसा ये आपका लेवल है, तो स्लोप ये है, लेवल है, तो स्लोप थोड़ा ऐसा लेना चाहिए ताकि वहाँ दीवार तक नहीं जाना चाहिए पानी। अगर ज़्यादा वहाँ पे ठहरते गए ना, दीवार गीला होने का मैक्सिमम चांसेस रहता है। तो जब आप दूर से देखेंगे तो इस तरह से नज़र आएगा आपको। तो फिलहाल बस इतना ही, और एक टाइप का दिखा दूँगा आपको मैं। तो ये और एक टाइप का है किचन प्लेटफॉर्म। अगर आप चाहें तो इस तरह का भी लगा सकते हैं टाइल्स। एंड इसका एक ख़ास बात है इस डिज़ाइन में, ये इसका और इसका लेवल सेम नहीं है, चेंजेस है। जैसे यहाँ पे देखा, फिर यहाँ पे रफ आ जाता है। ये जितना भी स्क्वायर दिख रहा है ना, एंड सिंक सेम उसी तरह जैसा पिछले वीडियोस में बताया था। तो मेन थिंग जो है, हाउस कंस्ट्रक्शन करना है तो समथिंग न्यू आइडियाज़ अपनाना चाहिए कभी भी। तो जब भी आप एक नाम कमा सकते हैं इस फील्ड में, वही सेम कॉपी पेस्ट हर एक कोई कॉपी पेस्ट कर सकता है। बट समथिंग न्यू क्रिएट करना बहुत मुश्किल चीज़ नहीं है, आसान है, बट अपना थिंक करना चाहिए, बस उतना है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ ग्रेट डे।